सो है व्हाट्स गेमर्स, वेलकम बैक टू द चैनल। और यार काफी सारे लोग और काफी सारे हमारे सब्सक्राइबर्स कमेंट करके पूछते हैं कि भाई यार एक्चुअली हम एक मैकेनिकल कीबोर्ड खरीद रहे हैं एंड भाई वी डोंट नो अबाउट द स्विचेस कि यार ये चेरी एमएक्स रेड स्विचेस क्या होते हैं या फिर ब्लू स्विचेस क्या होते हैं या फिर गेट्रॉन ब्राउन स्विचेस क्या होते हैं, रेड क्या होते हैं, येलो क्या होते हैं। तो बेसिकली एक मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदने से पहले आपको मार्केट में काफी सारी रिसर्च करनी चाहिए। अगर आप एक हार्डकोर गेमर हैं, विदाउट अ मैकेनिकल कीबोर्ड आपको एक अच्छा फील नहीं आएगा कि यार आप एक गेमिंग कीबोर्ड चला रहे हैं या फिर आप गेमिंग कर रहे हैं। तो बेसिकली इस वीडियो में जो है मैं आपकी सारे डाउट्स क्लियर करूंगा मैकेनिकल स्विच को लेकर कि कितने टाइप के मैकेनिकल स्विचेस आते हैं, क्या क्या ब्रांड्स आती हैं, कौन से स्विचेस आपके लिए कंपैटिबल है, कौन से आपको लेने चाहिए, इन सब चीजों के बारे में हम बात करेंगे। पहले इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता देता हूँ कि यार मेरा नाम है शीतन नायवा और आप सब देख रहे हैं टेक9 यूट्यूब चैनल, जहां पर हम बात करते हैं पीसी रिलेटेड कंटेंट इन गेमिंग की। अगर आपका इंटरेस्ट हो पीसी रिलेटेड कंटेंट इन गेमिंग में तो मेरे चैनल को देखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो गाइस, आफ्टर शॉर्ट इंट्रो वी विल बी राइट बैक। तो गाइस यहाँ पे जो है मैंने कुछ आपको जो मेजर स्विचेस होते हैं वो मैंने आपको बताए हैं, कुछ शॉर्टलिस्ट किए हुए हैं। उसके अलावा बाकी जो स्विचेस होते हैं वो इनकी मतलब सब ब्रांचेस हैं, मतलब इन स्विचेस की ही। तो हम उन मेजर स्विचेस के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं उस स्विच के बारे में आपको बताना चाहूंगा जो कि लोगों को काफी पसंद आता है, यानी कि आपका ब्लू स्विचेस। अब ब्लू स्विचेस हो गए यानी कि आपके गेट्रॉन के ब्लू स्विचेस आते हैं, चेरी एमएक्स के ब्लू स्विचेस आते हैं। तो बेसिकली जनरल में ब्लू स्विचेस होता है क्या है, अगर आप वैसे यूजर्स हो जिनको कि यार क्लिकी साउंड ज्यादा चाहिए, क्लिकी और टैक्टाइल साउंड ज्यादा चाहिए, जिससे कि आपको मजा आए कि यार हाँ भाई एकदम कटक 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 कीबोर्ड बज रहा है, ठीक है। तो वो टाइप के स्विचेस आपके लिए, आप या तो चेरी एमएक्स ब्लू में जा सकते हैं या फिर गेट्रॉन के ब्लू स्विचेस में जा सकते हैं। देखो वीडियो के एंड में ना मैं आपको हर स्विचेस की जो की टैक्टाइल होती है वो साउंड में आपको सुनाऊंगा, बट उससे पहले मैं भी आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ कौन से स्विचेस किन किन चीजों के लिए आते हैं बेसिकली, ठीक है। तो आपकी बात होगी आपके ब्लू स्विचेस की। देन मूविंग टू द तुम्हारा रेड स्विचेस। अब मेजरली यहाँ पे मार्केट में चेरी एमएक्स ब्लू या चेरी एमएक्स रेड के बारे में सुना होगा। तो देखो बेसिकली मेजरली दो स्विचेस ही आते हैं, तुम्हारा ब्लू स्विच हो गया और तुम्हारा रेड स्विच हो गया। बाकी जितने भी स्विचेस होते हैं वो इन सबके जो है पार्टीशन होते हैं। हमारे ब्लैक स्विचेस हो गए, येलो स्विचेस हो गए, ब्राउन स्विचेस हो गए, ग्रीन स्विचेस हो गए, इन टाइप के स्विचेस होते हैं वो इन सब के सब ब्रांचेस स्विचेस तुम इनको बोल सकते हो, ठीक है। अब चेरी एमएक्स रेड के बारे में बात करें तो बेसिकली चेरी एमएक्स रेड जो होते हैं वो मोर क्वाइटली होते हैं और आपको जो है मतलब सॉफ्ट एक्सपीरियंस दे रहे हैं टाइप करने में। जैसा कि देखो आप आपके जो जब आप चेरी एमएक्स रेड अगर कोई कीबोर्ड लोगे तो आप पहली बात तो आपको उनकी साउंड कम हो जाएगी, उसके बाद स्मूथ स्विचेस रहेंगे, मतलब स्मूथनेस रहेगी टाइप करने में, बाद जो स्विचेस जो है काफी लीनियर रहेंगे, ठीक है। तो मतलब बेसिकली आपको, जैसे मैं तुम्हें अगर आसान भाषा में बताऊं तो इफ यू लाइक मोर लाउड एंड टैक्टाइल साउंड देन गो विद चेरी एमएक्स ब्लू और गेट्रॉन ब्लू स्विचेस। इफ यू मोर लाइक अ क्वाइटर साउंड कि भाई मेरे को मतलब ज्यादा क्वाइटर साउंड नहीं चाहिए, बस मुझे फील आनी चाहिए मैकेनिकल की, तो गो विद द रेड सीरीज के स्विच। अब हम कुछ इनके सब ब्रांड स्विचेस के बारे में बात कर ले, जैसे कि आपका चेरी एमएक्स, जैसे कि आपके चेरी एमएक्स ब्राउन या गेट्रॉन के ब्राउन स्विचेस आते हैं, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे ब्राउन स्विचेस है वो आपके रेड स्विचेस के अंदर आते हैं, जिसमें आपको जो है क्वाइट साउंड देखने को मिलता है। एंड अगेन जो आपके दूसरे स्विचेस आते हैं, जो ग्रीन स्विच है वो आपके ब्लू स्विचेस के अंदर आते हैं जो कि मोर लाउडली होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ज्यादा कोई मैथ्स नहीं है, ठीक है। मैं आपको बताऊं अभी, जैसे आपको स्क्रीन पर मैं आगे बताऊंगा स्विचेस के बारे में पूरा, जैसे हम सारे स्विचेस का टेक्निकल साउंड सुनेंगे और उसके बाद मैं आपको सारा जो डीप में बताऊंगा कि कैसा क्या साउंड करता है, ठीक है। तो बेसिकली ज्यादा दिमाग मत लगाओ, चेरी एमएक्स रेड या फिर चेरी एमएक्स ब्लू जो है आप अपने दिमाग में रखो, बाकी सारे इनके जो है सब ब्रांचेस है। अब हम जो है स्क्रीन पे देखते हैं कि कौन से की स्विचेस कैसे साउंड करते हैं और कैसे साउंड नहीं करते हैं।
कैसे अब आपने जो है देख लिया होगा कि यार जो स्विचेस है वो कैसे साउंड कर रहे हैं, चेरेमिक्स रेड कैसा साउंड कर रहा है, गेट्रॉन के ब्राउन स्विचेस, ब्लू स्विचेस या फिर रेड स्विचेस कैसे साउंड कर रहे हैं। तो यार होप आपको ये वीडियो देखने से आपको हेल्प मिली होगी आपका कीबोर्ड चूज करने में, क्योंकि भाई यार कीबोर्ड चूज करना है ना हमें बहुत ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि काफी लोग क्या होता है क्लिकी साउंड से पसंद होता है, वो चेरेमिक्स रेड ले लेते, फिर बोलते कि नहीं यार भाई मेरा तो मतलब पैसा वेस्ट हो गया, साउंड नहीं आ रहा। तो उन सब चीजों का जो है आपको ध्यान रखना चाहिए। तो यार मैं आपको कुछ बेस्ट चेरेमिक्स रेड एंड ब्लू स्विचेस के कीबोर्ड्स का लिंक आपको Amazon के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहां जाके जो है कीबोर्ड्स बाय कर सकते हैं। वेल सो गाइस, होप आपको आज का वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करें, नहीं हो तो आप लोग सब्सक्राइब करें। अगर ऐसे वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।